Hello friends, again this is Dhruv here and welcome back to VD Studio. So today I will show you how to download and install Blender software. मैंने अपने प्रीवियस ट्यूटोरियल में कहा था कि ब्लेंडर जो सॉफ्टवेयर वो क्या है, वो कहाँ कहाँ यूज़ होता है। तो आज हम बेसिकली देखेंगे कि वो इंस्टॉल कैसे करता है और कैसे डाउनलोड करना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और ट्यूटोरियल। सो सबसे पहले कोई भी आप ब्राउज़र यूज़ करते हो उसमें जाइए और टाइप कीजिए blender.org। यहाँ पर आपको दिखेगा ब्लेंडर 2.79 डाउनलोड। वहाँ पर क्लिक करते ही एक न्यू विंडो खुलेगी जहाँ पर आप देख सकते हैं कि क्रिएट अ फ्रीडम स्टार्ट हियर, यानी कि ये जो सॉफ्टवेयर बिल्कुल ओपन सोर्स है, फ्री है। और डाउनलोड ब्लेंडर में जाते ही आपका सेटअप जो है वो डाउनलोड होने लग जाएगा। जो यहाँ पर आप डाउनलोड करते हैं वो विंडोज़ के लिए है। 64 बिट इंस्टॉलर 84 MB का है। तो चलिए मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ। मैंने ऑलरेडी इसका सेटअप जो है वो डाउनलोड करके रखा है, इसलिए मैं आज यहाँ पर डाउनलोड नहीं करूँगा। लेकिन यहाँ पर जो ये प्रोसेस जो हो रही है वो ख़त्म होने के बाद आपका सेटअप ऑटोमेटिकली स्टार्ट होने लग जाएगा। यहाँ पर मैंने एक बार डाउनलोड करके रखा है, इसलिए मैं यहाँ पर कैंसिल करता हूँ। तो ये रहा मेरा डाउनलोड करा हुआ सेटअप फाइल। तो इसको मैं इंस्टॉल कुछ इस तरह से सिंपल करना है आपको। डबल क्लिक करते जाए, ये नेक्स्ट बटन जाएगा, वो क्लिक करते जाए। सिर्फ इतना ही है ब्लेंडर में, और कुछ नहीं। और इंस्टॉल। तो यहाँ पर ये आपका जो सेटअप है वो इंस्टॉल हो चुका है। तो चलिए मैं ब्लेंडर स्टार्ट करता हूँ। तो यहाँ पर मेरा जो ब्लेंडर सॉफ्टवेयर है वो इंस्टॉल हो चुका है। तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ कि वो कैसा दिखता है। उसको ओपन करके वो कैसा GUI आपको दिखाता है ब्लेंडर। पहली बार जब ये ओपन होगा तो ये थोड़ा टाइम लगेगा इसको ओपन करने में। एक बार आप ओपन कर लेंगे तो हर बार ये प्रोसेस नहीं होगी। सो दिस इज़ अ ब्लेंडर। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कितना अच्छा सब फंक्शनैलिटीज उसने दी है। ओके गाइज, thanks for watching. Hope you like this tutorial. For more tutorials please subscribe my channel, and goodbye, see you in next tutorial.